असली कमाल धमाल यार। अब आप यकीन नहीं मानोगे, इस कपड़े के अंदर भी ट्रैक्टर है। जी हाँ गाइस, लेकिन इसे मैं आपको तभी दिखाऊंगा जब आप वीडियो को लाइक करोगे। तो इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 2 मिलियन लाइक्स। फटाफट से इस वीडियो को लाइक करो, इसका जो टारगेट है उसे पूरा करो। उसके बाद में मैं इसका जो कवर है वो भी हटाऊंगा और आपको बारी बारी से इसे और इसे चला के दिखाऊंगा। और उसके बाद आप भी कहोगे कि भाई यार चीज लाजवाब। तो गाइस यार फटाफट से इसका कवर हटाता हूं। तो गाइस यार सब्सक्राइब कर देना प्लीज यार, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है। तो 1 2 3 3, 2, 1